हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग, हाउ आर यू ऑल? होप यू ऑल आर फाइन. सो लेट्स स्टार्ट अवर टुडेज लेक्चर. द फर्स्ट सम इज एक्सरसाइज 6, 7th सम. फाइंड द इंटरवल्स इन विच द फंक्शन एफ एक्स इज इक्वल टू एक्स क्यूब प्लस 1 अपन एक्स क्यूब वेर एक्स इज नॉट इक्वल टू 0. नंबर 1 इंक्रीजिंग, नंबर 2 डिक्रीजिंग. आंसर हियर एफ एक्स इज इक्वल टू एक्स क्यूब प्लस 1 अपॉन एक्स क्यूब वेर एक्स इज नॉट इक्वल टू 0. बी गिवन फंक्शन डिफरेंशिएटिंग बिफोर मॉडिफाई दिस फंक्शन और जस्ट एडजस्ट दिस फंक्शन वी मे राइट एक्स क्यूब प्लस एक्स एज टू माइनस 3. डिनोमिनेटर था उसको मैंने न्यूमरेटर में शिफ्ट कर दिया. सो जो पावर है उसका क्या होगा, एज टू माइनस हो जाएगा. नाउ डिफरेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स वी गेट एफ डैश ऑफ एक्स इज इक्वल्स टू 3x स्क्वायर प्लस माइनस 3 एक्स एज टू माइनस 4. सो नेक्स्ट स्टेप इज 3 इज अ कॉमन इन अ ब्रैकेट एक्स स्क्वायर माइनस 1 बाय एक्स एज टू 4 टेकिंग एन एलसीएम 3 इंटू ब्रैकेट एक्स एज टू 6 माइनस 1 बाय एक्स एज टू 4. दिस इज योर एफ डैश ऑफ एक्स. नाउ फॉर एफ इज इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग एक एफ डैश ऑफ एक्स इज इक्वल्स टू 0. दैट इंप्लाइज 3 into x raised to 6 minus 1 by x raised to 4 is equals to 0. So that implies x raised to 6 minus 1 is equals to 0. That implies we may write x cube minus 1 x cube plus 1 is equals to 0. And we know that the formula of a cube minus b cube and a cube plus b cube, we have a cube minus b cube, which is a minus b, a square minus ab plus b, a square plus ab plus b square. So we may write the formula of x cube minus 1, which is x minus 1 x square plus x plus 1, and obviously similarly x cube plus 1, which is x plus 1 x square minus x plus 1, and x square minus x plus 1 and x square plus x plus 1 both are going on right side and multiply with 0, and which is both are 0. So finally we get x minus 1 x plus 1 is equals to 0, and we have to focus f dash of x, which is this. So finally we get therefore x is equals to 1 or x is equals to minus 1. Plot these two values of x on number line. We may draw the number line, which is 0, 1, minus 1, 2 and minus 2, plus infinity and minus infinity. So x is equal to 1 here and x is equal to minus 1 here. So we have three intervals. The first one is x less than minus 1. The second one is minus 1 less than x less than 1. And the third one is x greater than 1. And in an interval form we may write minus infinity comma minus 1, minus 1 comma 1, and obviously 1 comma infinity. Now we take our first interval. The first interval is for x less than minus 1. Okay, taking as a two times x less than minus 1 and x less than minus 1. We have to create our two vectors. The first one is x minus 1 and the second one is x plus 1. So adding 1 on both the side, we get x plus 1, or adding by 1, we get 0. The first one is negative. Similarly, the second one, now we have to subtract by 1. We may write x minus 1 less than 0, less than minus 2. That means the value of x minus 1, which is less than 2 minus 2. So that means obviously, which is less than to 0 also. So x minus 1 less than 0. Now x plus 1, the factor of x plus 1, which is obviously negative, and x minus 1, which both are that I mean to say both vectors are negative. So now multiplication this both vectors, therefore x plus 1 and x minus 1, which is greater than 0, because you know that the multiply of negative and negative we get positive. So finally our f dash of x, which is f dash of x
greater than 0. Therefore, hence, f is increasing in which interval? Minus infinity, comma minus 1. Now, we take our second interval, which is for minus 1 less than x less than 1. Okay, we have two possibilities here. The first one is minus 1 less than x and another possibility which is x less than 1. So, firstly, we do adding by 1 on both the side, we get 0 less than x plus 1. Isko thoda kya kar dete hain? Reverse kar dete hain, matlab aisa tha usko, aisa ghuma dete hain. So, we get x plus 1 greater than 0 and now subtracting by 1 on both the side of inequality, we get x minus 1 less than 0. So, you can observe that the factor x plus 1 which is positive and the factor x minus 1 which is negative. So, we also know that the multiplication of positive and negative, we get negative. Therefore, x minus 1 and x plus 1 which is obviously negative less than 0. That implies f dash of x which is also less than 0. What is the meaning of this condition? Obviously, hence, f is decreasing in which interval? Minus 1, 1. Now, for third interval and last interval, which is for x greater than 1. Taking as a 2 times x greater than 1 and x greater than 1. Because we have our 2 factors. Firstly, we do subtracting by 1. So, x minus 1 greater than 0. And obviously, adding by 1, x plus 1 greater than 2. Okay, we can observe that the factor x plus 1, which is larger than 2, that means obviously larger than 0. So, that implies x plus 1 greater than 0. So, you can observe that the both factors are positive. So, obviously, their multiplication, which also positive. So, x minus 1 and x plus 1, which is greater than 0. And what is the meaning of this? F dash of x greater than 0. Hence, f is increasing in which interval? 1, infinity. So, I think you can understand what I am trying to explain you. That in a first interval, minus infinity, minus 1, our function is increasing. In a second interval, that means in a minus 1 less than x less than 1, our function is decreasing. And obviously, in a last interval, that means x greater than 1, our function is increasing. So, if I say that our function is how type of, that means firstly increasing, second decreasing, and third increasing. Okay, so this type of our function, the graph of our function. So, this is your exercise 6, 7th sum. Samajh mein aa gaya students? Kaise, I think you hope you understand how to do this sum. Okay, so isko ek baar shanti se dekh lo. Exercise, students, example number 12. Find the intervals in which fx is equal to sine 3x, where x belongs to close 0, pi by 2 close, is number 1 increasing and number 2 decreasing. That means we have given a function which is a trig function. That means fx is equal to sine 3x, and we have given the range of x, that means close 0, close pi by 2. Okay. We have to find out that in which interval our function is decreasing and in which interval our function is decreasing. So, let's see. Answer. Here, fx is equal to sine 3x, where x belongs to close 0, pi by 2, be given function. Differentiating with respect to x, we get what we get. We get f dash of x is equals to 3 cos 3x now. For f is increasing
or decreasing. Take f dash of x is equal to 0, that implies 3 cos 3x is equal to 0, that implies cos 3x is equal to 0. यहाँ पे हमारे पास जो क्या ये जो रेंज दिया है वो x का दिया है, हमें 3x का रेंज फाइंड आउट करना है. सो हियर 0 लेस और इक्वल टू x लेस और इक्वल टू पाई बाय 2, सो दैट इंप्लाइज 0 लेस और इक्वल टू 3x लेस और इक्वल टू 3 pi by 2. That means the range of 3x, which is 0 to 3 pi by 2. That means our 3 quadrant, which is covered in this range. Okay. Our first, second and third quadrant, which are covered in this range. So, okay. Therefore, 3x is equal to we have. That means हमें 3x is equal to ऐसे values चाहिए जो हमें यहाँ पे put करेंगे और हमें answer जो वो 0 मिलना चाहिए. कौन से interval में? 0 to 3 pi by 2 में. So first वाला क्या होगा? सबसे पहले हमारा cos की जो value होगी वो pi by 2 होगा. Okay. उसके बाद क्या होगा? Obviously itself 3 pi by 2. चलो अभी हमें क्या करना है, ये 3 को यहाँ से निकाल देते हैं. ओके, ये पेज कंप्लीट हो गया. सो नेक्स्ट पेज में वी हैव द वैल्यू ऑफ एक्स, व्हिच इज दैट इंप्लाइज एक्स इज इक्वल टू पाई बाय 6 एंड हियर पाई बाय 2. और पाई बाय 2 तो ऑब्वियसली हमारे क्वेश्चन में हमें दिया ही है. सो इसको हम प्लॉट दिस टू वैल्यूज ऑफ एक्स ऑन नंबर लाइन. वी हैव दिस इज 0, दिस इज पाई बाय 2 and obviously in between pi by 6. So 0 और pi by 2 का जो circle है वो मैं fill कर दूंगा, क्योंकि we have a close interval and the हमारे पास कौन से interval मिलेंगे? 0 less or equal to x less than pi by 6 and the second interval which is pi by 6 less than x less or equal to pi by 2. So in an interval form we may write close 0 comma pi by 6 open and pi by 6 open and pi by 2 which is close. Now taking our first interval, that means take for 0 less or equal to x less than pi by 6. So अभी हमें क्या करना है, हमारा जो लास्ट सेकंड स्टेप, मतलब हमें किस पर फोकस करना है, एफ एक्स एफ डेस ऑफ एक्स कॉस 3x पर हमें फोकस करना है. सो ये जो हमें रेंज दी है, कौन सी रेंज? 0 लेस और इक्वल टू एक्स लेस देन पाई बाय 6, वो हमारी x की रेंज है. हमें 3x की रेंज चाहिए. सो 0 लेस और इक्वल टू एक्स लेस देन पाई बाय 6, सो दैट इंप्लाइज मल्टीप्लाई बाय 3, 0 लेस और इक्वल टू 3x लेस देन पाई बाय 2. दैट मीन्स इन अ फर्स्ट क्वाड्रेंट. एंड अगर हम बात करेंगे फर्स्ट क्वाड्रेंट में, कॉस क्या होगा? पॉजिटिव ही होगा. ओके, सो मैं ऐसे क्या लिख सकता हूँ यहाँ पे, देयरफॉर कॉस 3x व्हिच इज ग्रेटर इक्वल टू 0. अभी आपके मन में ये भी क्वेश्चन होगा कि ग्रेटर इक्वल टू 0 क्यों यहाँ पे लिखा. उसका रीजन है कि आपको पता ही होगा कि कॉस का जो रेंज है वो क्या होगा, माइनस 1 लेस देन कॉस 3x लेस और इक्वल टू 1 के बिटवीन होगा. ओके ना, तो इसका मतलब क्या है, तो अगर इसको मैं फॉर्म में लिखूंगा तो क्या लिखूंगा, यहाँ पे माइनस 1 और यहाँ पे 1 लिख सकता हूँ. सो आपको दिख रहा है ना, 0 से बड़ा और 0 के इक्वल आ जाएगा, बराबर. तो ये जो मैंने यहाँ पे लिखा है वो मैं यहाँ इसको इरेज कर देता हूँ, बराबर. तो आई थिंक आपको रीजन समझ में आ ही गया होगा. चलो तो देयरफॉर ये क्या है हमारा, एफ डैश ऑफ एक्स व्हिच इज ग्रेटर इक्वल टू 0, देयरफॉर हेंस इन एफ इज इंक्रीजिंग इन विच इंटरवल, f is increasing in close 0 comma pi by 6 open
अभी हमारे सेकंड इंटरवल की बात करते हैं, विच इज अवर सेकंड इंटरवल फॉर पाई बाई सिक्स लेस देन एक्स लेस और इक्वल टू पाई बाई टू। चलो सेम एज प्रीवियस जो हमें बताया था वैसे ही करेंगे, पाई बाई सिक्स लेस देन एक्स लेस और इक्वल टू पाई बाई टू मल्टीप्लाइंग बाई थ्री, सो पाई बाई टू लेस देन थ्री एक्स लेस और इक्वल टू थ्री पाई बाई टू। तो डेट मीन्स आपको पता ही होगा कि ये कौन सा क्वाड्रेंट होगा, सो पाई बाई टू तो थ्री पाई बाई टू डेट मीन्स हमारा थर्ड क्वाड्रेंट, बराबर ना। थर्ड क्वाड्रेंट में हमारा जो कॉस वाला वो नेगेटिव होगा, सो कॉस थ्री एक्स विच इज लेस और इक्वल टू जीरो। ओके, यहाँ पे भी हम सेम वही जो हमारा रीजन था वही हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे। कौन सा रीजन? उसकी रेंज माइनस वन लेस और इक्वल टू कॉस थ्री एक्स लेस और इक्वल टू वन, और उसको ऐसे फॉर्म में लिखना होगा तो मैं क्या लिखूंगा, माइनस वन लेस और इक्वल टू और लेस और इक्वल टू वन, ऐसा लिख सकता हूँ। ओके, तो ये समझाने के लिए मैंने यहाँ पे लिखा, और ये इसको मैं सब्सट्रैक्ट कर देता हूँ, इरेज कर देता हूँ। सो ये हमारा क्या है, हमारा एफ डेस ऑफ एक्स है, एफ डेस ऑफ एक्स लेस और इक्वल्स टू जीरो, इसका मतलब क्या है, देयरफॉर हेंस एफ इज डिक्रीजिंग इन विच इंटरवल ओपन पाई बाय सिक्स कॉमा पाई बाय टू क्लोज। समझ में आ गया? तो हमारे जो फाइंड आउट करना था वो हमने फाइंड आउट कर लिया। कोई डाउट्स है, कोई क्वेश्चंस है, जो भी रीजन था वो मैंने साइड में ब्रैकेट में लिख ही दिया है। ओके, सो एक बार रीजन भी एक बार प्रॉपरली देख लेना, देख लो। द नेक्स्ट सम इज एग्जाम्पल नंबर 13। फाइंड द इंटरवल्स इन विच एफ एक्स इज इक्वल टू साइन एक्स प्लस कॉस एक्स वेर जीरो लेस और इक्वल टू एक्स लेस और इक्वल टू टू पाई स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग एंड स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग। सो लेट सी आंसर, हियर एफ एक्स इज इक्वल टू साइन एक्स प्लस कॉस एक्स वेर जीरो लेस और इक्वल टू एक्स लेस और इक्वल टू टू पाई बी गिवन फंक्शन डिफ्रेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स वी गेट एफ डेस ऑफ एक्स इज इक्वल्स टू कॉस एक्स माइनस साइन एक्स। नाउ फॉर एफ इज इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग एफ डेस ऑफ एक्स इज इक्वल्स टू जीरो, हमारा एफ डेस ऑफ एक्स क्या है, तो कॉस एक्स माइनस साइन एक्स इज इक्वल्स टू जीरो, सो दैट इम्प्लाइज कॉस एक्स इज इक्वल टू साइन एक्स, सो दैट इम्प्लाइज टेन एक्स इज इक्वल टू वन एंड दैट इम्प्लाइज एक्स इज इक्वल्स टू पाई बाई फोर एंड फाइव पाई बाई फोर, बिकॉज जीरो टू टू पाई के बिटवीन एक्स की ऐसी कौन सी वैल्यूज है जो हम यहाँ पे टेन ऑफ एक्स के एक्स के जगह पे हम यहाँ पे पुट करेंगे और हमें आंसर वन मिल सके। तो सबसे पहला वाला जो एक्स की वैल्यू है वो पाई बाई फोर है, क्योंकि टेन पाई बाई फोर का आंसर हमें वन मिलेगा, और फाइव पाई बाई फोर यहाँ पे पुट करेंगे तो टेन फाइव पाई बाई फोर का भी आंसर हमें वन ही मिलेगा। ओके, सो देर आर टू वैल्यूज ऑफ एक्स बिटवीन जीरो टू टू पाई फॉर दिस, और हमें जो जो एफ डेस ऑफ एक्स पर फोकस करना है वो हमारा क्या है, तो कॉस एक्स माइनस साइन एक्स है। ओके, ये हमें क्रिएट करना है। चलो तो इसको हम कहाँ पे प्लॉट कर देते हैं, नंबर लाइन पर प्लॉट कर देते हैं। तो ये हमारा हो गया जीरो और ये हमारा टू पाई, और उसके बिटवीन यहाँ पे पाई बाई फोर और यहाँ पे फाइव पाई बाई फोर, ये मैं फिल कर दूंगा क्योंकि क्लोज इंटरवल है इसलिए। अभी जीरो लेस और इक्वल टू एक्स लेस देन पाई बाई फोर, पाई बाई फोर लेस देन एक्स लेस देन फाइव पाई बाई फोर, फाइव पाई बाई फोर लेस देन एक्स लेस और इक्वल्स टू टू पाई, दैट मीन्स देर आर थ्री इंटरवल्स वी हैव। द फर्स्ट वन इज क्लोज जीरो कॉमा पाई बाई फोर ओपन पाई बाई फोर
and 5 pi by 4 both are open and 5 pi by 4 comma 2 pi close. So now let's see first interval. The first interval is 0 less or equal to x less than 5 by 4. For 0 less or equal to x less than pi by 4. Okay. So, अभी हमें यहाँ पे मुझे आपको थोड़ी बात एक्सप्लेन करनी है, कर देता हूँ। अभी मैं जो आपको बताने जा रहा हूँ वो क्या है, आपको पता ही होगा ये 1 है, ये माइनस 1 है और ये 0। दिस इज पाई बाई 2, पाई 3 पाई बाई 2 एंड 2 पाई, एंड यू नो दैट द वैल्यू ऑफ कॉस 0 दैट मीन्स 1, मतलब यहाँ से आपका कॉस का ग्राफ स्टार्ट होगा और यहाँ से साइन का स्टार्ट होगा। कॉस 0 1, कॉस पाई बाई 2 0, फिर कॉस पाई माइनस 1, इस तरह हमारा ग्राफ यहाँ से गुजरेगा, यहाँ से पास होगा। सिमिलरली ऐसा हमारा किसका आएगा, साइन का ग्राफ आएगा। तो देख सकते हैं ये 5 बाई 4 है और यहाँ पे हमारे पास 5 पाई बाई 4 है। तो हमें कौन से इंटरवल की बात करनी है, हमें बात करनी है 0 से पाई बाई 4 तक। अब आप 0 से पाई बाई 4 तक ऑब्जर्व करेंगे, मतलब यहाँ इसके बिटवीन, तो आप देख सकते हैं जो साइन का ग्राफ है वो नीचे है और कॉस का ग्राफ ऊपर है, मतलब जितनी भी वैल्यूज होंगी इसके बिटवीन, एक्स की वैल्यू आप 0 से पाई बाई 4 के बिटवीन जो भी आप वैल्यू लेंगे, ओके, और कॉस एक्स में रखेंगे या साइन एक्स में रखेंगे, आपकी साइन एक्स की वैल्यू कॉस एक्स की वैल्यू से कम ही मिलेगी, मतलब क्या मिलेगी, लेस ही मिलेगी, बराबर ना। मतलब हम 0 टू पाई बाई 4 बराबर, इसके अंदर हम क्या लिख सकते हैं, कॉस एक्स ग्रेटर देन साइन एक्स लिख सकते हैं। सो दैट इम्प्लाइज माइनस साइन एक्स ऑन बोथ द साइड, वी गेट कॉस एक्स माइनस साइन एक्स ग्रेटर देन 0। सो दैट इम्प्लाइज एफ डैश ऑफ एक्स ग्रेटर देन 0, और इसका मीनिंग क्या है, हेंस एफ इज स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग इन क्लोज 0 कॉमा पाई बाई 4 ओपन। अभी हम दूसरे इंटरवल की बात करते हैं, फॉर पाई बाई 4 लेस देन एक्स लेस देन 5 पाई बाई 4। अभी पाई बाई 4 से 5 पाई बाई 4 की बात करते हैं, तो उसके बिटवीन, मतलब यहाँ पे आपको इसके बिटवीन फोकस करना है। तो ये जो ऊपर है वो साइन का ग्राफ है और नीचे कॉस का ग्राफ है, तो आप देख सकते हैं किसकी वैल्यू के कंपेयर में, तो साइन की जितनी भी वैल्यूज होगी वो कॉस के कंपेयर में कैसे होगी, कम होगी, मतलब लेस होगी। सो ये इंटरवल में हमारा साइन एक्स वाला जो फंक्शन वो कॉस एक्स के कैसा होगा, बड़ा होगा। सो दैट इम्प्लाइज माइनस साइन एक्स ऑन बोथ द साइड, 0 ग्रेटर देन कॉस एक्स माइनस साइन एक्स, थोड़ा घुमा देते हैं, सो वी गेट कॉस एक्स माइनस साइन एक्स लेस देन 0। सो दैट इम्प्लाइज एफ डैश ऑफ एक्स लेस देन 0, हेंस एफ इज स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग इन विच इंटरवल, पाई बाई 4 टू 5 पाई बाई 4। चलो अभी हम बात करते हैं हमारे लास्ट इंटरवल की, दैट मीन्स फॉर 5 पाई बाई 4 लेस देन एक्स लेस और इक्वल टू 2 पाई। चलो तो आप देख सकते हैं ये 5 पाई बाई 4 है, यहाँ पे 2 पाई है, बराबर। तो ये दो इंटरवल में कौन सा ग्राफ ऊपर है कौन सा नीचे है, तो आप देख सकते हैं कॉस का ऊपर है साइन का नीचे है, मतलब कॉस की वैल्यूज साइन की वैल्यूज से ज्यादा आएगी, बड़ी आएगी, कौन से इंटरवल में, 5 पाई बाई 4 से लेके 2 पाई तक, मतलब यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, कॉस एक्स ग्रेटर देन साइन एक्स लिख सकते हैं। सो दैट इम्प्लाइज कॉस एक्स माइनस साइन एक्स ग्रेटर देन 0, एंड वी हैव एफ डैश ऑफ एक्स विच इज ग्रेटर देन 0, हेंस एफ इज स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग इन विच इंटरवल, ओपन 5 पाई बाई 4 कॉमा 2 पाई क्लोज। सो आई थिंक ये आपको समझ में आ गया होगा, और ये ग्राफ भी आपको साइड पे इसीलिए मैंने समझाने के लिए यहाँ पे ड्रॉ किया है, क्योंकि आपका जो भी आंसर होगा, जो भी हमने रीजन यहाँ पे बताया है, वो आपके थोड़े
समझ में आ जाए और इजी रहे इसलिए। ओके सो इसका आंसर आप एक बार शांति से देख लो। एक्सरसाइज 6.2 ट्वेल्थ सम, विच ऑफ द फॉलोइंग फंक्शंस आर स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग ऑन 0.π/2 क्वेश्चन मार्क। फर्स्ट ऑप्शन कॉस एक्स, कॉस टू एक्स, कॉस थ्री एक्स एंड टेन एक्स। इसका मतलब हमें जो चार फंक्शंस दिए उसमें से कौन सा फंक्शन हमारा स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग है 0.π/2 के इंटरवल में। सो आंसर पहले ऑप्शंस की बात करते हैं। कॉस एक्स एफ एक्स इज इक्वल टू कॉस एक्स डिफ्रेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, वी गेट एफ डैश ऑफ एक्स इज इक्वल्स टू माइनस साइन एक्स। नाउ फॉर एक्स बिलोंग्स टू 0.π/2 साइन एक्स, बिकॉज 0.π/2 दैट मीन्स वी हैव फर्स्ट इंटरवल, इन अ फर्स्ट इंटरवल साइन एक्स विच इज पॉजिटिव मल्टीप्लाइंग बाई नेगेटिव साइन वी गेट माइनस साइन एक्स लेस देन जीरो एंड दिट इज अवर एफ डैश ऑफ एक्स लेस देन जीरो, हेंस एफ इज स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग ऑन 0.π/2। दैट मीन्स हमारा कौन सा आंसर आएगा, फर्स्ट ऑप्शन तो हमारा आएगा बराबर। अभी हमारे सेकंड की बात करते हैं, ऑप्शन नंबर बी की। एफ एक्स इज इक्वल टू कॉस टू एक्स डिफ्रेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, वी गेट एफ डैश ऑफ एक्स इज इक्वल टू माइनस टू साइन टू एक्स। नाउ फॉर एक्स बिलोंग्स टू 0.π/2, ये तो हमारा x की रेंज दी है, हमें फाइंड आउट करनी है 2x की रेंज। दैट मीन्स 0 लेस देन x लेस देन पाई बाई 2, दैट इम्प्लाइज 0 लेस देन 2x लेस देन पाई। दैट मीन्स 0 टू 2 पाई मतलब फर्स्ट टू क्वाड्रेंट, एंड वी नो दैट फर्स्ट टू क्वाड्रेंट साइन 2x विच इज ग्रेटर देन 0, दैट इम्प्लाइज माइनस के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस साइन 2x लेस देन 0, और ये क्या है हमारा एफ डैश ऑफ x विच इज लेस देन 0, हेंस एफ इज स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग ऑन 0.π/2। दैट मीन्स हमारा सेकंड ऑप्शन भी आएगा। अभी हम बात करते हैं नंबर सी की। एफ एक्स इज इक्वल्स टू कॉस 3x डिफ्रेंशिएटिंग विथ रिस्पेक्ट टू एक्स वी गेट, सो एफ डैश ऑफ एक्स इज इक्वल्स टू माइनस 3 साइन 3x। अब यहाँ पे हमारे पास जो साइन ऑफ है वो 3 टाइम्स है ना, इसके लिए हम यहाँ पे इंटरवल को करके ऐसा नहीं कर सकते बाबू ना, यहाँ हमारे पास प्रॉपरली हमें क्या करना होगा, x की वैल्यूज फाइंड आउट करनी होगी। नाउ फॉर f इज इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग टेक f डैश ऑफ x इज इक्वल्स टू 0, सो दैट इंप्लाइज माइनस 3 साइन 3x इज इक्वल्स टू 0, सो दैट इम्प्लाइज माइनस साइन 3x इज इक्वल टू 0। अभी हमें इंटरवल फॉर्म यहाँ पे फाइंड आउट करना है। हियर x बिलोंग्स टू 0.π/2, ओके तो क्या होगा 0 लेस देन x लेस देन π/2, सो दैट इम्प्लाइज 0 लेस देन 3x लेस देन 3π/2। इसका मतलब क्या है, 3x की रेंज किसके बिटवीन है, 0 टू 3π/2 के बिटवीन, मतलब फर्स्ट थ्री क्वाड्रेंट में है,
और हमारे पास 3x की ऐसी वैल्यू चाहिए कि हम यहाँ पे पुट करें, हमें आंसर क्या मिले, जीरो मिले. ओके, सो 3x की ऐसी कौन कौन सी वैल्यू आएगी हमारे पास. देयरफॉर 3x इज इक्वल टू वी हैव जीरो मिल सके ऐसी सिर्फ हमारे पास एक ही वैल्यू है, वो है पाई. क्योंकि आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्राफ है जीरो से 3π/2 के बिटवीन. अब साइन क्या लेग पे, साइन के ग्राफ पर फोकस करेंगे तो ये देखो साइन पाई यहाँ पे जीरो मिल रहा है बाबा ना, मतलब एक ही वैल्यू हमारे पास पॉसिबल है, दैट इंप्लाइज एक्स इज इक्वल टू पाई बाई थ्री. चलिए इसको नंबर लाइन पर प्लॉट करते हैं. सो दिस इज योर जीरो पाई बाई टू एंड ऑब्वियसली इन बिटवीन पाई बाई थ्री. सो वी हैव जीरो लेस देन एक्स लेस देन पाई बाई थ्री एंड पाई बाई थ्री लेस देन एक्स लेस देन पाई बाई टू. सो वी हैव जीरो कॉमा पाई बाई थ्री एंड ऑब्वियसली पाई बाई थ्री कॉमा पाई बाई टू. टेकिंग फर्स्ट इंटरवल लेट्स सी फॉर जीरो लेस देन एक्स लेस देन पाई बाई थ्री. चलो तो हमें बात करनी है कौन सी, तो साइन थ्री एक्स की बात करनी है क्योंकि हमें ये फंक्शन क्रिएट करना है. सो आप देख सकते हैं जीरो लेस देन एक्स लेस देन पाई बाई थ्री. चलो सबसे पहला मैं जो थ्री टाइम्स एक्स है ना वो यहाँ पे क्रिएट करना है, जीरो लेस देन एक्स लेस देन पाई बाई थ्री. सो दैट इम्प्लाई मल्टीप्लाई बाई थ्री, थ्री एक्स लेस देन पाई, इसका मतलब जीरो टू पाई, मतलब फर्स्ट टू क्वाड्रेंट. एंड फर्स्ट टू क्वाड्रेंट वी नो दैट साइन थ्री एक्स विच इज ग्रेटर देन जीरो मल्टीप्लाइंग बाई माइनस साइन, सो माइनस थ्री एक्स लेस देन जीरो. ओके, सो दिस इज योर एफ डेस ऑफ एक्स लेस देन जीरो, हेंस एफ इज स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग ऑन जीरो कॉमा पाई बाई थ्री. नाउ फॉर पाई बाई थ्री लेस देन एक्स लेस देन पाई बाई टू. सो यहाँ पे भी हम थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, सो पाई बाई थ्री लेस देन एक्स लेस देन पाई बाई टू. दैट इम्प्लाइज पाई लेस देन थ्री एक्स लेस देन थ्री पाई बाई टू. दैट मीन्स अवर थर्ड क्वाड्रेंट, एंड वी नो दैट इन अ थर्ड क्वाड्रेंट साइन थ्री एक्स विच इज लेस देन जीरो मल्टीप्लाइंग बाई नेगेटिव साइन वी गेट माइनस साइन थ्री एक्स ग्रेटर देन जीरो. सो दैट इम्प्लाइज एफ डेस ऑफ एक्स ग्रेटर देन जीरो, हेंस एफ इज स्ट्रिक्टली यहां पे डिक्रीजिंग था ना, तो यहां पे आई एन सी आर ई इंक्रीजिंग ऑन पाई बाई थ्री कॉमा पाई बाई टू. तो आप देख सकते हैं कि जो हमारा थर्ड ऑप्शन था ना उसमें हमारे पास दो पॉसिबिलिटी यहाँ पे आई, बराबर ना. एक पॉसिबिलिटी में हमारा डिक्रीजिंग हुआ और एक पॉसिबिलिटी में हमारा इंक्रीजिंग हुआ. इसका मतलब थर्ड ऑप्शन में हम फाइनलाइज नहीं कर सके कि या तो इंक्रीजिंग था या तो डिक्रीजिंग था, बराबर ना. ओके, कन्फ्यूजन मतलब थर्ड ऑप्शन तो हमारा कैंसिल हो गया. ओके, अभी हमारा एक लास्ट ऑप्शन हमें चेक करना बाकी है, तो वो हम कर लेते हैं. लास्ट ऑप्शन हमारा था ऑप्शन नंबर डी, और वो था एफ एक्स इज इक्वल टू टेन एक्स डिफ्रेंशिएटिंग with respect to x we get f dash of x is equal to x square x, and here now x belongs to 0 comma pi by 2. That means in a first quadrant every function is a positive, and the function sec is a obviously positive, and square that means which is obviously positive. So x square x greater than 0, so that implies f dash of x greater than 0. Hence, f is strictly increasing on 0, pi by 2. So finally, our answer is option number A and option number B. Because आप देख सकते हैं आपके पास option number A में हमारा strictly decreasing है, option number B में भी strictly decreasing, और third में increasing और या decreasing दोनों मिले, बराबर ना. क्योंकि 0 to pi by 2 को हमने क्या किया, तो x की वैल्यू फाइंड आउट करते दो इंटरवल में हमने स्प्लिट किया, तो फर्स्ट इंटरवल में हमारा स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग आया और सेकंड इंटरवल में हमारा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग आया, बराबर. इसका मतलब हम फाइनलाइज नहीं कर सके, और लास्ट इंटरवल में हमारा स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग आया,
दैट मीन्स द फाइनल आंसर इज, कौन सा है हमारा फाइनल आंसर? ऑप्शन नंबर ए एंड बी. ओके स्टूडेंट्स, तो आज हमने फोर सम की है कंप्लीट कर दिए. अभी हमारे लास्ट फोर सम बाकी है, बराबर, वो हम नेक्स्ट लेक्चर में कंप्लीट करेंगे, बराबर. और नेक्स्ट लेक्चर में हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है, बराबर, टेंजेंट एंड नॉर्मल्स, वो हम स्टार्ट करेंगे. ओके स्टूडेंट्स, सो आज हमने जितने भी सम्स के विथ रीजन, और यहाँ पे हमारा फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन क्यों आया, थर्ड फोर्थ क्यों नहीं आया, तो वो भी उसका भी रीजन मैंने आपको बता दिया. थर्ड क्यों नहीं आया, क्योंकि थर्ड में हमारे पास हम फाइनलाइज नहीं कर सकते, क्योंकि थर्ड में इंक्रीजिंग भी आ रहा था और डिक्रीजिंग दोनों आ रहे थे, बराबर ना, इसलिए हम फाइनलाइज नहीं कर सकते. फोर्थ तो आपके सामने ही है, स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग आ रहा है और हमें स्ट्रिक्टली डिक्रीजिंग का फंक्शन चाहिए था, तो ऑप्शन ए और ऑप्शन बी दोनों आएंगे. सो दिस इज योर फाइनल आंसर. एंड स्टूडेंट्स, अब हम नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे, तब तक स्टे होम, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी एंड टेक केयर ऑफ योर सेल्फ. ओके स्टूडेंट, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम. थैंक यू.